नमस्कार, आपका हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों मैं बता दूं कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एसएससी के द्वारा जो है अभी कुछ देर पहले एसएससी के ऑफिशियल साइट पे एक नोटिफिकेशन जो है वो अपलोड किया गया और ये नोटिफिकेशन जो है वो आपका एसएससी सीएचएसएल 2019 से रिलेटेड है। और इसमें बताया गया है कि इसमें रिजल्ट को जो है वो डिक्लेयर कर दिया गया है और वो आपका स्किल टेस्ट का जो रिजल्ट है यानी टाइपिंग टेस्ट का जो रिजल्ट है उसको डिक्लेयर किया गया। और जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं उनका कितने कैंडिडेट यहाँ पे अपीयर होने वाले हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उसके बारे में यहाँ पे बता दिया गया है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हैड डिक्लेयर द रिजल्ट ऑफ टीयर 2 ऑफ कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल 2019 ऑन 29 सितंबर 2021 यानी 30 सितंबर 2021 को सीएचएसएल टीयर 2 का रिजल्ट उन्होंने घोषित किया था, जहाँ पे 28,508 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया था टाइपिंग टेस्ट के लिए। और उसमें से जो है टाइपिंग टेस्ट दिए और टाइपिंग टेस्ट में कितने सिलेक्ट हुए वो यहाँ पे बता दिया गया है। तो यहाँ पे क्लियरली बता दिया गया है बेस्ड ऑन द कट ऑफ फिक्स्ड बाय द कमीशन, जो भी कमीशन के द्वारा कट ऑफ फिक्स किया गया था स्किल टेस्ट के लिए, ठीक है। और टोटल ऑफ 13,088 कैंडिडेट्स यानी 13,888 कैंडिडेट को क्वालिफाई किया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। यानी 13,088 कैंडिडेट्स को क्या किया गया है, क्वालिफाई किया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। और यहाँ पे बता दिया कि द डिटेल ऑफ द कैटेगरी वाइज कट ऑफ फिक्स्ड ऑन परसेंटेज और एरर मिस्टेक्स अलाउड इन द टाइपिंग टेस्ट एंड द कैंडिडेट्स अवेलेबल आर। अब देखिए जो भी कैंडिडेट यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए वो यहाँ पे बता दिया गया कि क्या कट ऑफ रहा है। सबसे पहले आप देख सकते हैं EWS के लिए कट ऑफ सभी में कट ऑफ 10-10-10-10 सभी में बताया गया सभी कैटेगरी के लिए। और कैटेगरी वाइज कितने कैंडिडेट को सेलेक्ट किया गया तो EWS के लिए 2,454, SC के लिए 2,147, ST के लिए 873, ESM के लिए 768, OH के लिए 181, HH के लिए 136, OBC के लिए 3,961, VH के लिए 130, अदर PWD के लिए 53, अनरिजर्व्ड के लिए 2,385, यानी टोटल 13,088 कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। अब कब है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उसको हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए नीचे बताया गया है कि डिटेल ऑफ द एरर परसेंटेज ऑफ द कैंडिडेट्स इन टाइपिंग विल बी अपलोडेड ऑन कमीशन वेबसाइट। जो भी एरर पाया गया था परसेंटेज मैंने एरर परसेंटेज जो भी टाइपिंग में होता है, ठीक है, उसको क्या किया जाएगा कमीशन के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा। कब तक, 9 मार्च तक, ठीक है। 9 मार्च को अपलोड किया जाएगा। और यहाँ पे बताया गया है कि कैंडिडेट में लॉग इन बाई यूजिंग देयर रजिस्टर आईडी, अपना आईडी और पासवर्ड डाल करके देख पाएंगे कि आपने कितना एरर किया था। दिस फैसिलिटी विल बी अवेलेबल फ्रॉम, ये आपका 9 मार्च से लेकर 31 मार्च तक अवेलेबल रहेगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो बुलाया गया है वो कब बुलाया गया वो हम लोग यहाँ पे अगर दिया तो देख लेते हैं। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कोई एक एग्जैक्ट डेट नहीं बताया गया, लेकिन यहाँ पे बता दिया गया है कि ऑल द कैंडिडेट्स आर रिक्वायर्ड टू अपीयर इन द डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। द schedule of conduct of document verification will be available on the respective website of regional offices of commission shortly। तो जल्द शॉर्टली मैंने जल्द से जल्द जो है जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का डेट होगा वो आपके रीजनल वेबसाइट पे बता दिया जाएगा, ठीक है। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स में विजिट वेबसाइट ऑफ द रिस्पेक्टिव रीजनल ऑफिसेज ऑफ द कमीशन रेगुलरली, आपको रेगुलरली वहाँ पे चेक करने के लिए कहा जा रहा है फॉर फर्दर अपडेट, जो भी आगे का अपडेट आएगा, ठीक है। तो इसके लिए अभी कोई एग्जैक्ट डेट नहीं बताया गया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, लेकिन ये बता दिया गया है कि 9 मार्च 2022 को आपका जो भी टाइपिंग टेस्ट में एरर हुआ है, जो भी एरर परसेंटेज है वो बता दिया जाएगा, ठीक है। आगे जो भी फर्दर अपडेट आएगा अपने चैनल पे बताते रहूँगा, तो ज़रूर से ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहीं पे अपने इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।